अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप्स आप सब ठीक होंगे। तो बाज़ार जाएं तो सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है वो हमने पहले जो है वो काम किया, यानी कि पैसे लिए मैंने अपने एटीएम से। और उसके बाद जी मुझे जाना था बाज़ार की तरफ। आज थोड़ी सी मैं आपको सरगोदा की सैर भी करवा देती हूँ। ये कॉलेज रोड था, जो पहले कॉलेज रोड था लेकिन अब यूनिवर्सिटी रोड के नाम से ये रोड जो है जाना जाता है। यहाँ पे टोटल जो है वो ब्रांड्स की शॉप हैं और बहुत ज़्यादा रश होता है। जिस टाइम भी जाएं तो ऐसे लगता है कि सारी दुनिया यहीं पे ही आ गई है शॉपिंग करने। तो मुझे जाना था जी अपने हस्बैंड के कपड़े पिक करने, जो कि उन्होंने स्टिचिंग के लिए दिए हुए थे। तो मैं गई बाज़ार, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ही वो कपड़े रिसीव कर लेती हूँ। ये है जी उनकी शॉप। वहाँ उनके पास अनस्टिच भी कपड़े होते हैं जो कि आप पसंद करके भी सिलाई करवा सकते हैं, लेकिन मैंने और शॉप से ही कपड़े जो हैं वो लिए थे और उसके बाद इनको स्टिचिंग के लिए दिए। यहाँ से जी मैंने कपड़े किए पिक। मेरे साथ बच्चे भी थे और वो कह रहे थे कि मामा आज हमें कहीं बाहर ले जाएं। तो मैंने सोचा चलो जी, महीने में 2-3 बार तो बच्चों को बाहर लेके जाना ही चाहिए ताकि उनका मूड जो है वो फ्रेश हो जाए। यहाँ से मैंने कपड़े पिक किए, उसके बाद हम निकले और उसके बाद हम गए जी अपनी मोस्ट फेवरेट जगह पे। मेरी नहीं बल्कि मेरे बच्चों की मोस्ट फेवरेट जगह है मिस्टर विंग्स। वहाँ पे पिज़्ज़ाज़ पे तो काफ़ी ऑफ़र्स थी, लेकिन मेरे बच्चों को पिज़्ज़ा बिल्कुल भी पसंद नहीं है। उन्हें यहाँ का जो है बर्गर और क्रंची पास्ता जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद है। उसका हमने ऑर्डर दिया और उसके बाद जी हम चले गए उनकी सिटिंग एरिया में। और पहले नीचे ही होता था सिटिंग एरिया, शायद वहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, तो हम चले गए फर्स्ट फ्लोर पे। और फर्स्ट फ्लोर पे जी काफ़ी रश था, काफ़ी फैमिलीज़ बैठी हुई थी, तो इसलिए फिर मैं ज़्यादा जो है वो कैप्चर नहीं कर सकी। इस तरह अच्छा नहीं लगता किसी के फेसेस जो हैं वो आप रिवील करें। उसके बाद हम बैठ के और इंतज़ार किया 15-20 मिनट, और बच्चे जो हैं वो आगे पीछे थोड़ी वॉक वगैरह करते रहे, देखते रहे बच्चे कहाँ बैठने वाले हैं जी। उसके बाद हमारा ऑर्डर आया और ये हमने जो है वो क्रंची पास्ता जो है वो मंगवाया था। ये है उसकी लुक, मैंने कहा आपको भी दिखा दूँ। उसके बाद ये है बर्गर। और बच्चों को इतनी को ख़ास भूख नहीं थी, निकले थे बाहर, तो मैंने कहा चलो आपको थोड़ा बहुत जो है वो खिला पिला भी लेते हैं। और बाकी किसी और जगह की वो कोई चीज़ भी नहीं पसंद करते, उन्हें अच्छी नहीं लगती। मिस्टर विंग्स का जो बर्गर है उनको बहुत पसंद है। इनका जो है ये स्टफिंग होती है वो बहुत जो है वो होती है सॉफ्ट सी, तो उन्हें बहुत पसंद है। उसके बाद हम घर आ गए। आज मैंने कहा कि मैं बनाऊंगी चिकन सूप, और इसमें मैंने पानी रखा, पतीले में पानी चढ़ाया और उसमें मैंने डाल दी चिकन। चिकन डालने के बाद मैंने उसको बॉईल करने के लिए रख दी, और इसमें मैंने कुछ थोड़े से जो है वो खड़े मसाले डाले, जैसे कि काली मोटी इलायची डाली मैंने इसमें, और 2-3 जो हैं वो दालचीनी के टुकड़े भी मैंने इसमें डाल दिए। थोड़ा सा इसमें मैंने विनीगर भी डाल दिया। विनीगर से ये होता है कि स्मेल वगैरह भी निकल जाती है और गोश्त भी अच्छे से गल जाता है। फिर मैंने थोड़ा सा नमक भी ऐड किया था, और इसके बाद मैंने इसको ढक के रख दिया। और जब चिकन को बॉयल आए तो मैंने चेक किया कि चिकन जो है वो गल गया है कि नहीं। चिकन को आपने अच्छे से गला लेना है। ये मैंने जी किया, इसमें नमक ऐड। और उसके बाद मैंने जो वेजिटेबल्स जो हैं वो मैंने ऐड करनी थी वो सारी मैंने कट कर ली। ये है मेरे पास जो है शिमला मिर्च है, सब्ज़ प्याज है, और गाजरें और बंद गोभी। इसको मैंने बिल्कुल बारीक जो है वो कट कर लिया क्यूब शेप में ही। और उसके बाद इसमें जो मैं आपको एक बताऊंगी जो है फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए जो चीज़ मैं ऐड करती हूँ वो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। चिकन जो है मेरा ऑलमोस्ट गल चुका हुआ था, और इसके बाद मैंने जो है इसमें डाला, मैं आपको बताती हूँ, चिकन क्यूब्स जो होते हैं वो उसमें मैंने डाला। उससे आपको एक जो तैना फ्लेवर वो चिकन का वो ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो मैंने इसलिए इसमें एक चिकन क्यूब भी ऐड किया था। ये इसकी जो है एक आप टिप समझ लें कि अगर आप बना रहे हैं चिकन, जितना भी आप ऐड करेंगे तो उसका फ्लेवर जो है वो तब भी आएगा जब आप उसमें चिकन क्यूब या
चिकन पाउडर मिलता है वो ऐड करेंगे। मेरे पास चिकन पाउडर नहीं था, चिकन क्यूब्स थे, तो मैंने वही ऐड कर लिया। उसके बाद जो है गरम गरम ही आपने जो अब चिकन है उसको रेशो में कर लेना है। अगर ठंडा हो गया तो फिर वो आसानी से नहीं होगा। हाथ तो काफ़ी जलते हैं लेकिन काम जो है वो जल्दी से हो जाता है। उसके बाद मैंने कॉर्नफ्लोर जो है वो निकाला, कॉर्नफ्लोर को मैंने मिक्स किया और मैंने रख दिया। आपने चेक कर लेना है, अगर कॉर्नफ्लोर आपको लगे कि और डालना है, अगर आपका जो है वो जो थिकनेस जितनी आपको चाहिए उतनी नहीं, तो उसमें आप और भी ऐड कर सकते हैं। इसमें मैंने जो है वो सारी जो वेजीज़ हैं वो डाल दी जो मैंने कट करके रखी हुई थी। इनको मैं थोड़ा पकाऊंगी, बहुत ज़्यादा नहीं पकाऊंगी, इनका थोड़ा सा जो क्रंच है वो रहना चाहिए। तो इसको आप थोड़ा सा पका लें और उसके बाद आपने लेना है अपना अंडा और उसको आप अच्छे से जो है वो फेंट लेंगे। अंडा एक भी जो है वो इनफ हो जाता है। इसके बाद जो मैं चिकन क्यूब की बात कर रही थी उसकी बारी आ गई कि मैंने चिकन क्यूब भी ऐड किया। मैंने इसमें ब्लैक पेपर भी ऐड की थी, शायद वो मैं जो है क्लिप जो है वो शूट करना भूल गई हूँ या ऐड करना। उसके बाद मैंने इसमें जो है रेड अपना वो चिली सॉस और सोया सॉस भी ऐड की। ये भी जो है वो मस्ट है, इससे भी फ्लेवर जो है काफ़ी अच्छा आता है। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें डाल सकते हैं। और थोड़ा सा विनीगर भी मैंने इसमें और ऐड कर दिया। और ये सारी चीज़ें जो हैं वो ऐड करने के बाद मैंने इनको जो है मिक्स किया अच्छे से। और इतना कोई मज़े का सूप बना था ना, मैं आपको बता नहीं सकती। घर में झटपट इतनी जल्दी। और ये जी मैं जो कह रही थी कि काली मिर्चें भी मैंने डाली हैं, शायद वो मैं कैप्चर करना भूल गई थी। आप शुरू में भी डाल सकते हैं और बाद में भी डाल सकते हैं। ये है जी कॉर्नफ्लोर जो मैंने मिक्स करके रखा हुआ था, वो मैं अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा ऐड करती जाऊंगी और साथ साथ में मैं इसको हिलाती भी जाऊंगी ताकि इसमें कोई लम्स वगैरह ना बने। इसको अच्छे से ऐड करने के बाद आप चेक कर लेंगे, अगर आपको लगे कि अभी भी थिन है, वो वाली थिकनेस इसमें नहीं आई जो आप चाह रहे हैं, तो आप इसमें और कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं, जो कि मैंने किया था। और जब आप समझे कि सूप जो है वो डन हो चुका हुआ है, उतारने वाले हैं, तो उससे थोड़ी देर पहले आप उसमें अंडा जो फेंटा हुआ है वो ऐड कर दें और उसको हल्का सा आप 1-2 दफ़ा मिक्स कर दें, तो बड़े ही मज़े का सूप बनेगा। आप मेरे सूप की लुक चेक करें कितना मज़े का है। शक्ल भी इसकी बड़ी अच्छी थी और देखने में भी बड़ा जो है वो मज़े का लग रहा था, आप देख सकते हैं। और इतना कोई कम बजट में आप बनाएंगे और इतने कम टाइम में आप बनाएंगे कि आप बाज़ार का जो सूप है उसे भूल जाएंगे। आप कहेंगे कि वाकई पैसे वेस्ट करने से अच्छा है कि आप घर में ज़्यादा अच्छा साफ़ सुथरा जो है सूप बना के अपने बच्चों को भी सर्व करें, ख़ुद भी पिएँ, इंजॉय करें। ये है मैं अब डिश आउट कर रही हूँ। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।